अरे भाई ने ट्रैक्टर में गुरु में आप सभी का स्वागत है। आज हम रिव्यू कराएंगे भाई फार्म ट्रैक 45 का। तो कस्टमर रिव्यू लेते हैं। सुनारिया के रहने वाले हैं। तो 97 मॉडल है, 1997। क्या क्या काम करवा आपने इसका? अच्छा, इंजन में मतलब पूरा इंजन करवा या रिंग पिस्टन डलवाए पूरा ही। तो भाई ये 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है जो कितने गियर रो चलाते हो आप ट्रैक्टर से? 16 गियर रो चलाते हैं। रूटावेटर कितने का? 4 7। और कितना कुछ तेल लेता है ये? 7 लीटर। 7 लीटर किले की एवरेज है। और अर्रो में 3। और कौन सी है रो? 16 की। और कल्टीवेटर कितने? 9 का। कितना एवरेज दे कल्टीवेटर? 3 नहीं की। प्रॉपर में चला है आपने? कितने लाख का लिया था वो? अच्छा, लगभग अंदाजा हूँ 3 ना। कंपनी में कटवा दे सीधा। और ऐसी लुक थी इसकी स्टार्टिंग का ही, अब थोड़े वो चेंज करवाया था आपने। कसाई बढ़िया है। अच्छा, लोड वगैरह में भी चलाते हो जैसे बाड़े वगैरह में? हाँ, बाड़े में चल आता है। कित चल रहा? गांव में क्या रेती वगैरह या बाई में? डंपर में चलाया हो आपने? गियर बॉक्स सब कुछ ठीक है, दिक्कत कोई नहीं आई, बढ़िया चल रहा है। और तेल की टंकी कितने की है इसकी? 50 लीटर की। अच्छा, 50 लीटर की तेल की टंकी। और कितने एचपी का ट्रैक्टर है ये पता हो? कितने चल? 48 का एचपी का ट्रैक्टर है। 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है भाई ये। और बोस कंपनी का पंप है। अच्छा, सिंगल क्लच में है। और ब्रेक साथ दे है। और सिंपल कटाई है भाई इसकी जो आगे। अच्छा, फार्म ट्रैक्स की थी वो, अब एजेंसी उस टाइम पर भी थी फार्म ट्रैक की। वाटर कूलिंग है ना, तो यो फार्म ट्रैक से 50 है भाई ये। इसके जो फ्रंट वाले टायर हैं 60016 के फ्रंट वाले टायर हैं। और बैक टायर की बात करें तो भाई इसके 13/6/28 के बैक टायर हैं। लिफ्ट कैपेसिटी कितने की है तो इसकी लगभग पता हो आपने? लिफ्ट वेट लिफ्ट आके वो 1500 kg की लिफ्ट कैपेसिटी भाई। सिंगल पीटीओ है 540 पाइलाइन का। और ये एडजस्टेबल हुक है इसमें। और पैर वाली रेस इसमें स्टार्टिंग तो ना थी ना, पैर वाली रेस इसमें थी नहीं वाली, ये साथ टाइम है और ये सिंपल ब्रेक है इस रेस से काम। और भाई ये सबसे बड़ी बात इसमें जो 8 फ्रंट और 2 बैक, इसमें पैर वाली रेस नहीं दी हुई भाई, हाथ वाली रेस से ही है पहले से ये जो। और ये यहाँ पे बैटरी है इसकी 12 वोल्ट की। टायर की बात करें तो 13/6/28 की टायर है। और डूल ब्रेक है इसमें जो। और ये मीटर है भाई इसका 1500 किलो की। सिंपल कटाई में ये ट्रैक्टर। गेयर बक्सा कितने का? और गेयर बक्सा भाई इसका 8+2 का। और ये आई लो का गेयर है। बहुत ही अच्छा ट्रैक्टर है भाई। 1997 मॉडल है भाई ये। और एडजस्टेबल सीट है भाई इसकी, ऊपर नीचे भी कर सकते हो आप हाइट के अकॉर्डिंग या वेट के अकॉर्डिंग आप। और ये लिफ्टों के लिए दे रखा अलग से। अगर भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो में लाइक करियो, शेयर करियो और चैनल में सब्सक्राइब करियो दोस्तों।